ਲੋ ਵੀ ਮੁੰਡਿਓ ਕਰੋ ਚੈੱਕ ਤੁਸੀਂ। ਹਾਂਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਤੇ ਲੋ ਜੀ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ ਅੱਜ ਦੇ ਆਪਣੇ ਇੱਕ ਨਵੇਂ ਵਲੌਗ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਤੇ ਆ ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਕੱਲ੍ਹ ਵਾਲਾ ਵਲੌਗ ਹੋ ਰਿਹਾ ਇੱਥੇ ਐਡਿਟ ਐਡਿਟ ਮਤਲਬ ਐਡਿਟ ਕਰ ਲਿਆ ਰੈਂਡਰ ਕਰਨਾ ਲਾਇਆ ਤੇ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਚੱਲ ਨਾਲ ਵਲੌਗ ਵੀ ਸਟਾਰਟ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਆਪਾਂ ਠੀਕ ਆ। ਤੇ ਇੱਧਰ ਦਾ ਸੀਨ ਦੇਖ ਲਓ ਸੇਮ ਰਾਤ ਵਾਲਾ ਹੀ ਹੈ ਮੌਕੇ ਦੇ ਤਾਂ ਕੋਈ ਚੇਂਜਸ ਨਹੀਂ ਗੇ। ਤੇ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਪੇਂਟ ਕਰਨਾ ਤੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ 10-15 ਮਿੰਟਾਂ ਤੱਕ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪੇਂਟ। ਮੈਂ ਵਲੌਗ ਅਪਲੋਡ ਕਰਨਾ ਲਾ ਦਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਇਹਦਾ ਪੇਂਟ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਹੀ ਆਪਾਂ ਡਨ ਕਰਨਾ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ। ਲੇਅਰ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੱਕਣਾ ਸਰੂਗਾ ਕਿ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੇਅਰਾਂ ਮਾਰਨੀਆਂ ਪੈਣੀਆਂ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ। ਚਲੋ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਪਹਿਲੀ ਲੇਅਰ 'ਤੇ ਮਾਰਦੇ ਹਾਂ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੂ। ਅਤੇ ਇਹਦਾ ਬੰਪਰ ਵੀ ਖੋਲ੍ਹਣਾ ਪੈਣਾ, ਪਹਿਲਾਂ ਮੇਰਾ ਪਲੈਨ ਸੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਖੋਲ੍ਹਦੇ ਪਰ ਹੁਣ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਜੇ ਆਪਾਂ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਨੂੰ ਪੇਂਟ ਮਾਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਨਾ ਅਤੇ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਜੇ ਆਪਾਂ ਬੰਪਰ ਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਪੋਰਸ਼ਨ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਫਿਰ ਚਿੱਟਾ ਹੀ ਰਹਿ ਜਾਣਾ, ਇੱਥੇ ਪੇਂਟ ਹੋਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਇਹਨੂੰ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ ਬੰਪਰ ਨੂੰ ਅੱਡ ਪੇਂਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਠੀਕ ਆ, ਆਹ ਪਲੈਨ ਆ। ਚਲੋ ਮੈਂ ਬੰਪਰ ਖੋਲ੍ਹ ਲੈਂਦਾ ਨਾਲੇ, ਹੁਣ ਤੈਨੂੰ ਵਲੌਗ ਵੀ ਅਪਲੋਡ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੋ ਜੂਗਾ ਅਤੇ ਉੱਧਰ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਅਪਲੋਡ ਕਰਨਾ ਲਾ ਦਾਂਗੇ ਵਲੌਗ ਅਤੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਇਹਨੂੰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪੇਂਟ ਫਿਰ ਬਾਹਰ। ਰੰਗ ਰੇਡੀ ਆ, ਬਿਲਕੁਲ ਓਕੇ ਆ, ਅੰਦਰ ਤਾਂ ਪੇਂਟ ਹੋਣਾ ਨਹੀਂ। ਵੈਸੇ ਮੈਂ ਇਹਦੀ ਵੀਡੀਓ ਸ਼ੂਟ ਵੀ ਕਰਨੀ ਹੈ ਅਤੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਜਿਵੇਂ ਬਣੂਗਾ ਸਿਸਟਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸੈੱਟ। ਬਾਹਰ ਹੀ ਕੈਮਰਾ ਸੈੱਟ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ, ਹੋਰ ਤਾਂ ਕੀ ਸਿਸਟਮ ਬਣਨਾ ਹੁਣ। ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਪਲੈਨ ਹੈ ਕਿ ਬਾਹਰਲੀ ਸਾਈਡ ਇੱਧਰ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਬਾਹਰਲਾ ਸੈਟਅਪ ਆ ਉਹਦੇ 'ਚ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪੇਂਟ ਆਪਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਧਰ ਫਰੰਟ 'ਤੇ ਧੁੱਪ ਬਹੁਤ ਆ ਮੌਕੇ 'ਤੇ। ਅਤੇ ਸਟੈਂਡ ਚੱਕ ਲਿਆ, ਇੱਕ ਆ ਰਿਹਾ ਦੂਜਾ ਆ ਰਿਹਾ, ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਕੈਮਰਾ ਲੈ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ 2-3 ਗੇੜੇ ਲੱਗਣਗੇ। ਸਮਾਨ ਸਾਰਾ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਬਾਹਰ ਅਤੇ ਇਹਨੂੰ ਪੇਂਟ ਕਰਕੇ ਹੀ ਮਿਲਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਠੀਕ ਆ। ਕਿਉਂਕਿ ਸ਼ੂਟ ਮੈਂ ਫੋਨ ਤੋਂ ਵੀ ਕਰਨਾ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਨਾ ਵਲੌਗ ਹੁਣ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਸ਼ੂਟ ਕਰ ਸਕਦਾ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਇਹਨੂੰ ਪੇਂਟ ਕਰਾਂਗਾ ਠੀਕ ਹੈ। ਅਤੇ ਕੰਪਲੀਟ ਪੇਂਟ ਕਰਕੇ ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਮਿਲਦਾ। ਲਓ ਵੀ ਮੁੰਡਿਓ ਕਰੋ ਚੈੱਕ ਤੁਸੀਂ, ਫਸਟ ਲੇਅਰ ਅਤੇ ਸੁੱਖ ਸੁੱਖਾਂ ਨਾਲ ਵੱਜ ਗਈ ਹੈ ਵਧੀਆ ਠੀਕ ਆ। ਅਤੇ ਲੇਅਰ ਮੈਂ ਲਾਦਾ ਇੱਕ ਦੋ ਹੋਰ, ਇੱਕ ਦੋ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਲੇਅਰ ਤਾਂ ਪੱਕਾ ਹੋਰ ਮਾਰਨੀ ਪੈਣੀ ਇਹਦੇ 'ਤੇ। ਅਤੇ ਆਹ ਥੋੜ੍ਹੀ ਰਫ ਜਿਹੀ ਮੈਂ ਮਾਰੀ ਲੇਅਰ, ਅਗਲੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਫਿਨਿਸ਼ਿੰਗ 'ਤੇ ਕਹਿਣਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਲੇਅਰ ਮਾਰਾਂਗੇ ਇਹਦੇ 'ਤੇ, ਇਹਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸੁੱਕਣ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਪੇਂਟ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਵੀ ਸ਼ਾਈਨ ਵਾਲਾ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸੋਚ ਸਮਝ ਕੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਹੀ ਪੇਂਟ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ। ਜੇ ਇੱਕ ਥਾਂ 'ਤੇ ਬਾਹਲਾ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ, ਜਿਵੇਂ ਥੋੜ੍ਹਾ 1-2 ਸੈਕਿੰਡ ਵੀ ਵੱਧ ਇੱਕ ਥਾਂ 'ਤੇ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਵੱਜ ਗਿਆ ਨਾ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਦਾਗ ਜਿਹਾ ਪੈ ਜਾਂਦਾ। ਆਹ ਦੇਖੋ ਆਹ ਵਿਖਦਾ ਹੋਊਗਾ ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਠੀਕ ਆ, ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣਾ ਪੈਣਾ। ਬਾਕੀ ਰੰਗ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸੁੱਕ ਜੇ ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ। ਦੂਜੇ ਜਿਹੜੇ ਇਹਦੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਪਾਰਟ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੇਂਟ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਉਹ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਸੀ ਅੰਦਰ ਹੀ ਕਰ ਲਾਂਗੇ ਆਪਾਂ, ਉਹਦੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣਾ। ਅਤੇ ਵੈਸੇ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਤਾਰ 'ਤੇ ਲਮਕਾ ਕੇ ਪੇਂਟ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ, ਹੁੱਕ ਹੋ ਗਈ ਬੰਪਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਹ ਆਪਾਂ ਅੰਦਰ ਕਰ ਲਾਂਗੇ। ਆਹ ਇੱਕ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸੀਗਾ ਜਿਹਦਾ ਸ਼ੂਟ ਕਰਨਾ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸੀ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹਨੂੰ ਬਾਹਰ ਆ ਕੇ ਪੇਂਟ ਕੀਤਾ ਆਪਾਂ ਠੀਕ ਆ। ਬਾਕੀ ਆਹ ਸੁੱਕ ਜਾਂਦਾ, ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਐਗਜੈਕਟ ਲੁੱਕ ਪਤਾ ਲੱਗੂਗੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ, ਕਿਉਂਕਿ ਆ ਵੇਖੋ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਰੰਗ ਸੁੱਕਣ ਦਿਆ, ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਸੁੱਕਣ ਦਿਆ ਉਵੇਂ ਉਵੇਂ ਰੰਗ ਇਹਦਾ ਚੇਂਜ ਹੁੰਦੇ ਆ ਠੀਕ ਆ। ਆਹ ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਕਰੋ ਚੈੱਕ ਸਵਰਾਜ ਆਪਣਾ ਪੇਂਟ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਵੈਸੇ ਲਗਭਗ ਡਨ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਇਹਦਾ। ਅਤੇ ਸੈਕਿੰਡ ਲੇਅਰ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਮੈਂ ਮਾਰਤੀ ਆ ਪੇਂਟ ਦੀ ਠੀਕ ਆ, ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਵੇਖਣ 'ਚ ਠੀਕ ਹੀ ਲੱਗਣ ਦਿਆ। ਅਤੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਸ਼ਾਮ ਤੱਕ ਹੋਰ ਪੇਂਟ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੁੱਕ ਜਾਂਦਾ, ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਦੇਖਾਂਗੇ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੋਈ ਪੇਂਟ ਕਰਨ ਦੀ ਤਾਂ ਕਰਾਂਗੇ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਠੀਕ ਆ। ਅਤੇ ਆਹ ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਆਹ ਫਸਟ ਲੇਅਰ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ, ਦੋਵਾਂ 'ਚ ਫਰਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੇਖਦਾ ਹੀ ਆ ਆਰਾਮ ਨਾਲ, ਫਸਟ ਲੇਅਰ ਅਤੇ ਸੈਕਿੰਡ ਲੇਅਰ 'ਚ ਕਿੰਨਾ ਫਰਕ ਹੈ। ਅਤੇ ਆਹ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਸੈਕਿੰਡ ਲੇਅਰ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਇਸ ਥਾਂ 'ਤੇ ਸੈਕਿੰਡ ਲੇਅਰ ਮੈਂ ਕਰ ਤਾਂ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਪਿਆ ਵੀ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਅੱਧੀ ਲੇਅਰ ਹੋਰ ਕਰਨੀ ਪੈ ਸਕਦੀ ਪੇਂਟ ਦੀ ਠੀਕ ਆ। ਬਾਕੀ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਮੈਂ ਸੈਕਿੰਡ ਲੇਅਰ ਮਾਰਦਾ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਮੋਟੀ ਮਾਰਾਂਗਾ ਲੇਅਰ ਐਤਕੀ ਤਾਂ ਕਿ ਆ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦਰਾਰਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਕਵਰ ਹੋ ਜਾਣ ਠੀਕ ਆ, ਫਰੰਟ ਤੋਂ ਤਾਂ ਠੀਕ ਆ। ਅਤੇ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨੂੰ ਤਾਂ ਚਲੋ ਐਵੇਂ ਛੱਡਦੇ ਹਾਂ, ਹੁਣ ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਕੰਮ ਮੈਂ ਕਰਨਾ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ 'ਤੇ, ਇਹਦਾ ਜੋ ਜੋ ਵੀ ਰਹਿ ਗਿਆ ਪ੍ਰਿੰਟ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਕਰਦਾ ਵਾਂ, ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਬੈਂਟਰੀ ਹੋ ਗਈ, ਏਅਰ ਕਲੀਨਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਸਲੰਸਰ ਹੋ ਗਿਆ ਠੀਕ ਆ। ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਚੱਲਾਂਗੇ ਪਹਿਲਾਂ ਬਾਅਦ ਨਾਲੇ ਪੇਂਟ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ, ਨਾਲੇ ਆਪਣੇ ਸਵਰਾਜ ਵਾਸਤੇ ਵੇਟ ਦਾ ਬੰਦੋਬਸਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ। ਐਕਸਪੈਰੀਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਮੇਨ ਮਿਸ਼ਨ ਅੱਜ ਦੇ ਹਾਈ ਨੇ ਆਪਣੇ। ਬਸ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕਰਾਂ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਜੰਗੀ ਪੱਧਰ 'ਤੇ, ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਪੇਂਟ ਕਰ ਲਾਂ ਇੱਕ ਲੇਅਰ ਮਾਰ ਲਾਂ ਪੇਂਟ ਦੀ, ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਕੰਪਿਊਟਰ ਚਲਾ ਕੇ ਅਤੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਪਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪ੍ਰਿੰਟ ਆਪਾਂ। ਅਤੇ ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਹਜੇ ਮਡਗਾਰਡ ਵੀ ਪੇਂਟ ਕਰਨੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਸਵਰਾਜ ਦੇ। ਲੇਟੈਸਟ ਅਪਡੇਟ ਇੱਦਾਂ ਹੈ ਕਿ ਆਹ ਦੇਖੋ ਇੱਥੇ ਬੈਂਟਰੀ 'ਤੇ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ, ਮੈਂ ਬੈਂਟਰੀ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਕਰਨ ਦਿਆ ਸੀ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਔਨਲਾਈਨ ਆਹ ਫੋਟੋ ਮਿਲੀ ਹੈ। ਵੈਸੇ ਕੰਪਨੀ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਹੈ ਪਰ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਟਰੈਕਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਵੀ ਬੈਂਟਰੀ ਫਿੱਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦਾ ਇੰਜਣ ਬਹੁਤ ਤਗੜਾ ਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਉਹਦੇ 'ਚ ਬੈਂਟਰ ਵਾਵਾ ਤਗੜਾ ਰੱਖਣਾ ਪੈਂਦਾ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਆਹ ਬੈਂਟਰੀ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਕਰਨਾ ਠੀਕ ਹੈ। ਅਤੇ ਇਹਦੀ ਮੈਨੂੰ ਹੋਰ ਕੋਈ ਫੋਟੋ ਮਿਲੀ ਨਹੀਂ, ਆ ਇੱਕ ਹੀ ਮਿਲੀ ਹੈ,
यानी आ साइड का डिजाइन तो हैगा मेरे को दोवां पासियां दा नहीं मैनूं पता भी इहदा डिजाइन किद्दां दा तो बस उही मैं लभण दिया फिर मैनूं याद आया कि थले इनवर्टर च वी इहदे नाल दीआं बैटरियां ने तो उत्थों मैं बैटरी की फोटो खिंच के लिआउणा वा ठीक आ तो फिर आपां डिजाइन अगे करदे आं कंटीन्यू कम चलण दिआ आ बंपर नूं मैं सैकेंड लेयर भी मारती सीगी ठीक आ ते वैसे पेंट सुक चुका चंगी तरह पर लेयर मैं लगता एक होर इन्हें तो हम मारनी पैनी है मैं समझ नहीं आती भी की दिक्कत है पेंट च कोई दिक्कत है जी इदा का रंग है हूँ अद्धा वाइट जहा अद्धा बिल्कुल सही है एवें का सीन होया पै या तो इतने थोड़ी जी जिमें मोटी लेयर मारनी है या थले लेयर मोटी वजी है उत्ते पतली वजी है ता होया इदा चलो देखते हैं कि प्रॉब्लम है करा सोल्व होर पेंट की लेयर मारनी पैनी है उत्ते तो उस दे नाल इत्थे मड़गाड तो भी पेंट करता हैगा एक लेयर मारती है ठीक है हाँ इन थोड़ी जी गड़बड़ हो गई है हाँ देखो इनू ना थोड़ा रेक मार मार के साफ करके तो क्लेयर होर इन उत्ते मारनी पैनी है असल च ना रंग च थोड़ी जी गड़बड़ सी रंग च मतलब भी वो जी बोतल है ना स्प्रे वाली उन्दे विच ही गड़बड़ है जे बाला ज़्यादा प्रेस कर दें ना फिर वो बबल जी कड़न लग पैंदी है इहदी नोजल जिहड़ी है अब हाथ भी सारा खराब किया वे पेंट ना मैं तो बिल्कुल ही थोड़ा नपना पैंदा देखो है ना खराब है पता नहीं की दिक्कत है इनू चलो कोई नहीं सारांगे जिवें भी सरूगा फिलहाल मैं लगन दिया कि इन्हें तो पेंट होर करना पैना लेयर थोड़ी जी मोटी मारनी पैनी है इतने भी चलो कोई नहीं देखते हैं जिवें भी होगा कर लाँगे आप मौके तो मैं फोटो खिंच के आना तो बैटरी डिजाइन कर दें पहला तो लो भी मुंडे सीन कुछ इदा है कि मैं लगन दिया कि अज का पूरा दिन ना अपने स्वराज में पेंट कर लंघूगा क्योंकि इन्हें तो मैं दो लेयर मार चुके ऑलरेडी तो आ देखो वाइट स्पॉट हजे भी हैगी है काफ़ी जगह पर हूँ मैं ये समझ ही नहीं आ रही कि पेंट च दिक्कत है हालांकि पेंट च दिक्कत नहीं हो सकती क्योंकि ओरिजिनल पेंट है भी ओरिजिनल कंपनी का तो यह हो सकता है कि प्लास्टिक के उत्ते इदा का रिएक्ट कर दिया है ठीक है तो एग्जैक्ट हूँ मैं कोई समझ नहीं आती इधर बंपर है जोड़ा उन्होंने भी मैं दो तीन लेयर मार चुका पेंट दया आ देखो ठीक है तो बंपर भी इदा वाइट वाइट जहा होया पाया कई थावान तो जो ज़्यादा लेयर मारन दिया ज़्यादा पेंट मारन दिया देखो इदा का होन दिया फिर क्योंकि उत्तर पेंट कट्ठा हो जाता आ सैड देखो आ बाली वाइट हो गई है इधर देखो आ समस्या आन दी है हूँ मैं पता नहीं इनका की सल्यूशन है चलो देखते हैं तो एक अद्धा होर ट्राई करदा मैं एक दो लेयर होर मारा हजे पेंट दियाँ तो मैं कह दिया भी अज का दिन पेंट च ही जाऊगा उस तो अलावा जो मड़गाड़ ने इन्हें ना मैं रेक मार मारिया मार के साफ किया हूँ इन उत्ते सैकेंड लेयर मारा पेंट की तो जी अपनी हुड है उन्होंने भी पेंट करना ओरिजिनल शो वाला वैसे तो शो न भी पेंट करना मैं देखता एक लेयर इनू मार के देखते हैं क्योंकि आ जो पेंट है अज तक मैं खोल के नहीं देखा कि यह किदा है इनू भी यूज़ करते हैं नाले तो इनू पेंट करदा मैं पहला तो आ दोवें पेंट कराँगा यह सुकणगे बाद चो आ स्टिक इनकी कढ़ के रोड़ फिर इन उत्ते लावांगा ठीक है ज़्यादा ऑप्शन है नहीं मेरे को लभना पैना कोई ना कोई जुगाड़ होर चलो कोई ना कोई कर लें मौके तो हम पेंट करदा मैं तो वैसे इलाहाबाद भी जाना आप इंटे पेंट लैके आना ही तो देखते हैं चलो इलाहाबाद का प्रोग्राम 50-50 है हूँ पूरा दिन तो पेंट पूंट ही लंघ गया काम होया ही नहीं हजे इनकी बैटरी के काम चलन दिया उनके भी करना चलो देखते हैं सिस्टम की बनता है ठीक है क्योंकि ना पेंट सुकन च भी थोड़ा टाइम लग जाता एको दम तो है नहीं एक लेयर की उदो बाद जिदा दूजी लेयर मार दूंगा मैं थोड़ा सुकाना पैंता रुक के तो फिर सैकेंड लेयर होंगी है चलो कोई नहीं देखते हैं कि बनता पेंट का कोई बाकी जो किसी पता हो क्या की हो रहा तो इनका कोई हल हैगा तो कमेंट जरूर करो ठीक है क्योंकि जो इनका हल ना हो फिर मैं इनू इदा ही रह दाँगा ज़्यादा मत्था नहीं मैं मारता क्योंकि जो दूरों वेख देना आप इन्ना ज़्यादा पता लगता नहीं ठीक है ये तो मैं दसन दिया तो पता लगन दिया बाकी कुछ कुछ पॉइंट है जो बाले वाइट ने कोई नहीं देखते फिर कोई ना कोई जुगाड़ करा मौके तो हूँ एक बार मैं पेंट कर ला पखा बंद किया तो आ देखो आ हो गया जी अपना हिंदुस्तान भी शेप लै रहा हौली हौली फिर गोपी कह दिया म्यूजिक सिस्टम वड्डा है तो जो इदा विखाया ट्रैक्टर उदो कहिंदा नहीं ठीक ही है फिर कहिंदा नहीं वड्डा हजे भी मैं क्या भी म्यूजिक सिस्टम तो मेरा प्लैन है कि यही रखा आप क्योंकि फिर जो इदों छोटा करते हैं फिर बैटरी तो सारा कुछ बेच फिट नहीं होना चलो देखते हैं इनका की सीन है करते हैं कुछ ना कुछ तो करा लो भी मुंडे आ देखो लगते हाथ मैं क्या भी एक होर वड्डा फैसला कर ही दिने अज तो अपने हिंदुस्तान की छोड़ भी मारता पेंट मैं इन तो आप तीन चार लेयर मारनिया पैनिया पेंट दियाँ तो एक लेयर इस पेंट की मार के देखते हैं जे तो वधिया रहा वेखन च हिंदुस्तान वर्गा ही लगा जरा कि लग भी रहा तो यही रख लाँगे आप एक होर लेयर मार देंगे जे लगा भी थोड़ा 19-21 का फर्क है फिर हिंदुस्तान का ओरिजिनल रंग लैवेंगे बाकी चलो देखते हैं जो फस्ट लेयर मारी है यह सुकती है उस बाद की प्रोग्राम है ठीक है तो आ देख लो स्वराज का पेंट रैड तो इधर पेंट हो चुका
हुड जिहड़ी आ उह वी पेंट हो गई आ फुल, ते इधर टंकी दे वी पूरा पेंट लग चुका है जमा ओके दी रिपोर्ट है। ते उस दे नाल बंपर दे उत्ते एक लेयर होर पेंट दी मारी ते है मैं, पर इन्नी ज़्यादा वधिया है नहीं गी। कोई नहीं देखते हैं कि हल हुंदा है इहदा। ते मडगाड़ अपने ये भी ओके हो चुके ने, मौके ते स्वराज दे लगभग सारे पार्ट पेंट हो चुके ने। ते उस दे नाल इत्थे मैं जिहड़ा वाइट वाला कलर सी ज़्यादा उहदे ते इक होर लेयर मारती पेंट दी, ते हुण ते पहला नालों बैटर है। बाकी देखते हैं जी अद्धा घंटा होर रुकते हैं, ये बिल्कुल सुक जू उस बाद देखते हैं। जे एवं रहा जिवें हुण हैगा फिर आपां इहनू कर देंगे असैम्बल, फिर जो ओके दी रिपोर्ट है। हुण इहदे विच एक ही काम रह गया, जिहड़े इहदे रिम ने ना उहनां नूं पेंट करना मड़गाड़ वाला, जिहड़ा मड़गाड़ नूं कीता आपां, उह थोड़ा जिहा औखा है थोड़ा जिहा, बाकी उहदा वी हल हैगा मेरे कोलों, वी कर लांगे आपां। ते उस दे नाल इधर हिंदुस्तान दे काम चलण दिया। बैटरी जिहड़ी आ मैं डिजाइन कर ली सी, आह देखो विच रखी हुई है हिंदुस्तान दे, इदां दी बैटरी है ठीक है, हिंदुस्तान च इत्थे ही हुंदी बैटरी वैसे। तो इधर बैटरी प्रिंट करनी भी लाती है, आ देखो वाइट फिलामेंट नाल प्रिंट करन दे आवां। ये पेंट का हजे मैं कोई सोचा नहीं कि बैटरी नूं कहड़ा पेंट करना है, ठीक है वो मौके पर देखांगे, फिलहाल चलन दे काम। हुण इस तों बाद एयर क्लीनर ते सलंसर रह गया, तो उहदा भी देखदा मैं कोई जुगाड़, उहदे ते भी काम करदे आ। हजे सच लाइटां पईआं इन्नीआं ते हिंदुस्तान दे ते हजे लगना टाइम थोड़ा जिहा, स्वराज दा मैं देखदा जे आ सही रहिणा सारा ते असैम्बल करदे आ छेती छेती इहनूं वी ठीक आ। लो भी मुंडियो आ इत्थे करो चैक, वैसे तो रील सारे ने वेख ही ली होनी है, जिन्हें नहीं वेखी वह इत्थे देख लो शो हिंदुस्तान की, जिहड़ी कि हजे 40% ही पेंट हुई है, इहदे उत्ते दो तीन लेयर हजे होर वजनिया। आ इत्थे ध्यान नाल वेखो इत्थे पेंट खराब होया पिया, ये जो पूरा चंगी तरह सुक जू ए सारा ला के ठीक है, तो इहदे उत्ते एक लेयर होर वजूगी, उस तो बाद हजे एक लेयर होर वजूगी, वो टेंशन ना लो। पेंट वाला जमा ओके करदा काम, तो इधर भी काम ओके हो गया, वो जी वाइट वाली प्रॉब्लम से ना वो भी सॉल्व हो चुकी है, तीजी लेयर से जाके सॉल्व हुई है। तो हुण बाकी सारा लगभग समान तैयार है, बस ना इन्हें व्हील जिहड़े पेंट करने वाले रहिंदे ने वो मैं देखदा वा कि हुणे ही जुगाड़ लाउणा, तो इन्हें व्हील भी पेंट कर देने ठीक है। वैसे जलालाबाद जाना सी पर नहीं जाया गया, काम कोई घर जरूरी सीगे, तो बस उन्होंने चक्कर च ना ते सवेरे जाने आपां, नाले ते पेंट लैके आउने आ। पेंट दा नाले सच मैं वेखन दिया सीगा कि हिंदुस्तान दी बॉडी नूं आ ही रंग नहीं हुंदा, वैसे तां जिहड़ी हिंदुस्तान दी चैसी हुंदी सारी उहनूं मेरे सामने येलो हुंदा। बाकी चलो एक वारी मैं गूगल कर लेना इहनूं पेंट किहड़ा हुंदा, जे ते आ ही होया फिर ते अपने कोल हैगा ही है, स्प्रे मार दांगे, ते जे कोई होर होया ते उह फिर आपां देख लांगे ठीक है, उह फिर आपां लै आवांगे सवेरे। तो मौके ते हुण एक वारी दा व्हीलां दा मैं काम नबेड़दा, इहनूं पेंट करना है वह करदे आ। तो दूजा अपनी बैटरी होगी जे रेडी, आ देखो तुसी करो चैक हिंदुस्तान की बैटरी जमा ओके दी रिपोर्ट है। 12 वोल्ट मैं कहना फुल चार्ज है, बैटरी रखी जाऊगी ये देखना पैना हजे कुछ पक्का नहीं आ। चलो कोई नहीं देखते हैं, बैटरी भी रखी जाऊगी पहला शो तो रखी जाए, हाँ रखी जाऊगी कोई नहीं रख लाँगे ला लाँगे जगाड़। हाँ इतने चैक करो तुसी अपना स्वराज, फ्रंट वाले जिहड़े रिम ने उन्होंने पेंट करना सी ते उन्हें वास्ते आ करना पिया मैनू, इन्ना इन्ना पोर्शन छड़ के बाकी सारा ट्रैक्टर कवर किया मैं, क्योंकि ना मैं रिम खोलना नहीं सी चाहुंदा। उस दे नाल इधरली साइड का अपडेट कुछ इदा है, आ प्रिंटर चलन दिया, प्रिंट की होंगे वो तुहानू मैं इत्थे दिखा ही देना वा, आ होंगे जो प्रिंट ठीक है। क्योंकि कमेंट आए सी कि अपना हिंदुस्तान पुराना मॉडल बनाउणा जिहदे सेंटर च हुंदा एयर क्लीनर, ते आ देख लो एयर क्लीनर करता डिजाइन इतने प्रिंट हो रहा। बैकसाइड वाले जिहड़े व्हील ने आ देखो इन्हां दे जिहड़े कैप ने गेयरबॉक्स के वो बाहर रखे हुए ने, पेंट किया ही मैं वो लैके आना वा, तो देखते हैं जी वो सुक के हुए ना तो फिर आप असैम्बल भी कर ही देंगे। इतने हुण नेरे च विखने नहीं, हुण दिखणगे कित्थे गए, बड़ा अगे लंघ गया है मैं। आ देखो इतने रखे हुए सी मेरे सामने सुक ही गए ने वधिया, चलो मैं करदा वा असैम्बल, स्वराज असैम्बल कर ही देने आप मुंडियो, फिर आप इदा करते हैं छेती छेती असैम्बल कर ही देने ठीक है। कैमरा ओके आ लगा होया फिट, बस ज़्यादा टाइम नहीं लगना, कुछ ज़्यादा मैं शूट भी नहीं करना, बस छेती छेती असैम्बल कर देने। लो भी मुंडियो हाँ करो चैक तुसी लुक हुआ स्वराज की, फिटिंग हो चुकी है सारी ओके की रिपोर्ट है। कम हजे वैसे तो काफ़ी इन्हें जो बरीकी का निका निका कम काफ़ी है, सब बूफर से हजे कम होना है, सीट देखते हैं दे सीट भी लानी है। जो इन पेंट होया उदों मैं ट्रैक्टर चलाया नहीं है मैं ठीक है, तो जिन्हें भी इन्हें जोड़ ने प्लस आ जोड़े क्रॉस ने सारे ही पेंट लगा होया, तो पहली बार हो सकता थोड़ी जी दिक्कत आवे इन तुरन च, बाकी आप देख लें चला के। बैटरी हैगी कल की भी लगी हुई है,
कोई दिक्कत ही नहीं। अच्छा एक गल है, पेंट जिहड़ा ना वो सारे नूं ही हो गया, ये नहीं है कि क्रॉस एक पासों रह गया पेंट तो, टोटल सारा पेंट प्रोपर हो गया सारा। बस ना इनकी लिफ्ट थोड़ी जी टाइट हो गई है, आ देखो लिफ्ट नहीं काम करती पी जो मौके पर, अगर लिफ्ट टाइट हो गई क्योंकि इतने बिच पेंट तुर गया ना, तो आ चीज़ जी है ये थोड़ी टाइट हो गई है। इतने ऑयल पा देना मैं तो वह कोई चक्कर नहीं, हो जूगी सैट, ये कोई लम्मा चौड़ा चक्कर है नहीं एडा। बाकी जो मौके की रिपोर्ट है, पेंट वाला काम वधिया हो गया, सुख सुखाण वाला गुड हो गया, जिवें दा भी हो गया ठीक है। तो बस अज की रिपोर्ट इन्नी कोई है अपने स्वराज की मौके पर। बस फिर आप लोग आप इतें ही करते हैं एंड, वेखने लिए बहुत बहुत धन्यवाद जी सारे वीर का, जोड़े मेरे चैनल के नवे ने सबसक्राइब कर लो,